सर्दी स्टार्ट होते ही आपको या आपके बच्चे को भी सर्दी, खाँसी, नज़ला परेशान करता है तो इस रेमेडी को ट्राई कीजिए, बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी है। इस रेमेडी को बनाने के लिए तुलसी और अदरक का इस्तेमाल हुआ है। तुलसी और अदरक दोनों ही में बहुत ही हेल्थ बेनिफिट्स है। तुलसी को तो आयुर्वेदा में अमृत कहा गया है। तुलसी रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम के लिए बहुत ही अच्छा होता है। अगर आपको कफ़, कोल्ड, फ्लू, अस्थमा जैसा कोई भी प्रॉब्लम है तो इसके खाने से ठीक हो जाता है। अदरक में भी बहुत सारे मेडिसिनल प्रॉपर्टी मौजूद है। ये हमारे इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, शरीर को गर्म रखता है। ये रेमेडी बहुत ही इफ़ेक्टिव है कफ़ एंड कोल्ड के लिए, इसे ज़रूर ट्राई कीजिए।